चंपक वन में बहुत सारे पशु पक्षी मिलजुल कर रहा करते थे। सभी एक दूसरे की मदद करते और शाम को एक साथ बैठकर हंसी ठिठोलियां करते। इसी जंगल में एक मोर भी रहता था जो बेहद ही खूबसूरत था। उसके रंग बिरंगे पंख और उसकी नीली सुराहीदार गर्दन किसी का भी मन मोह लेती थी। जंगल में हर कोई जानवर मोर की सुंदरता की तारीफ करता, जिससे धीरे धीरे मोर को अपनी सुंदरता पर घमंड होने लगा। वह अपने को जंगल का सबसे खूबसूरत पक्षी बताता और दूसरे जानवरों का मजाक बनाता। एक दिन जंगल में एक महफिल सजी जहां सभी जानवर और पक्षी इकट्ठा हुए। मोर भी इस कार्यक्रम में आया, जहां उसने एक सुंदर सा डांस परफॉर्मेंस दिया। यह देखकर सभी उसकी तारीफ करने लगे। तभी स्टेज पर कोयल ने गाना सुनाया। कोयल की आवाज़ सुनकर सभी जानवर मंत्रमुग्ध हो गए। तभी मोर बोला, तुम्हारी आवाज़ तो बहुत मीठी है कोयल बहन, पर तुम्हारा रंग बहुत ही काला है। अगर तुम चुपचाप किसी डाल पर बैठी रहो तो कोई बता ही नहीं सकता कि तुम कोयल हो या कौवा। मुझे देखो, मैं तुम सबसे कितना अलग हूँ और सुंदर हूँ। मेरी आवाज़ में भी एक कशिश है। मेरी मोर की बात सुनकर कोयल और कौवे दोनों उदास हो गए। यह देखकर बंदर बोला, अपनी सुंदरता पर इतना भी घमंड करना ठीक नहीं है। तभी मोर बोला, देखो, यह बात बोल भी कौन रहा है जिसमें सुंदरता का सभी नहीं है। पूरा दिन बस पैरों पर उछल कूद करते रहते हो। तुम मुझे ज्ञान न ही दो तो अच्छा है। मोर की बातें सुनकर बंदर को गुस्सा आ गया। वह उससे जवाब देने ही वाला था कि बारिश शुरू हो गई। सभी जानवर अब बारिश से बचने के लिए पेड़ की छाया ढूंढने लगे। तभी मोर बारिश में पंख फैलाकर नाचने लगा और बोला, बारिश में मेरा रंग और भी खिलकर सामने आता है। देखो, इतनी बारिश में भी मैं कितना सुंदर लग रहा हूँ। यह देखकर सभी जानवर आपस में बात करने लगे, यह कभी नहीं सुधरेगा, हमेशा बस अपनी सुंदरता के झंडे गाड़ता रहता है। इसे और कोई काम है ही नहीं। मोर बारिश में नाचता रहा। तभी उसे एक शिकारी ने देख लिया। मोर को देखकर उसने मन ही मन सोचा, कितने सुंदर पंख, आज तो इसी का शिकार करूंगा। इससे सुंदर पंख देखकर मेरी पत्नी बहुत खुश हो जाएगी। यह सोचकर उसने मोर पर निशान साधा, लेकिन बंदर ने पहले ही शिकारी को देख लिया था। ऐसे में जैसे ही वह बंदूक चलाना वाला था, बंदर ने उस पर हमला कर दिया और शिकारी का निशाना चूक गया। शिकारी को देखकर ढेर सारे कौवे वहां आ गए और काँव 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 करने लगे। कि काँव काँव से शिकारी चिड़चिड़ा हो गया और वहां से चला गया। थोड़ी ही देर में मोर वहां आया और बंदर को धन्यवाद करने लगा। मोर बोला, मेरी जान बचाने के लिए धन्यवाद। अगर आज तुम नहीं होते तो मेरी जान चली जाती। मोर ने बाकी सभी जानवर से भी माफ़ी मांगी और बोला, आज मेरी सुंदरता ही मेरी जान की दुश्मन बन गई। आज मुझे समझ आ गया है कि
तन की सुंदरता सब कुछ नहीं होती। आप सभी मन से सुंदर है और अब से मैं किसी को परेशान नहीं करूँगा। सीख ये कहती है कि कभी भी अपनी सुंदरता पर घमंड नहीं करना चाहिए। आपको अगर ये कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर